बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZA ऑटोज़ रिपेयर। जनाब गाड़ी है वैगनार पाकिस्तानी। इस गाड़ी के अंदर मसला ये है कि भाई बता रहे हैं कि जब ये गाड़ी चलाते हैं हम तो इस गाड़ी के अंदर से जो है वो ऐसे लगता है कि जैसे ये गाड़ी स्पोर्ट्स गाड़ी है, इस तरह का साउंड आता है। या कभी ऐसे लगता है कि जैसे इसके साथ जो है वो कोई जहाज़ वगैरह इसके साथ चलना स्टार्ट हो गया है। तो इसके जो है वो खैर हमने बैरिंग वगैरह चेक किए हैं, AC का, कंप्रेसर का और ये जनरेटर वगैरह का, वाटर पंप का और ये जो एडजस्टर बैरिंग होता है, लेकिन ये सारे बैरिंग ठीक हैं। तो फिर मसला कहाँ पर है? वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। तो इस गाड़ी को जो है वो हमने प्रॉपर जनाब चेक किया है, तो इसके यहाँ पर तो किसी चीज़ में भी आवाज़ नहीं है। जैक लगा के हमने जब इस गाड़ी की तसल्ली की तो इसमें से जो है जनाब ये वाला जो है ये देखें ड्राइवर साइड का, ये देखें हब बेयरिंग जो होता है ये आवाज़ कर रहा है, ये देखें, ठीक है जी, हाथ से घुमाने से आवाज़ कर रहा है। ये होता है जनाब इसका जो है वो हब होती है जिसके साथ जो है वो व्हील लगा हुआ होता है ना, ठीक है। इसके अंदर ये देखें प्ले भी है, इसके ऊपर जो है वो व्हील कसा हुआ होता है। इसके ये जो आपको चारों स्टड इसके ऊपर नज़र आ रहे हैं ना लगे हुए, ठीक है, लोहे के ये चारों निकले हुए हैं, इसके ऊपर व्हील लगा होता है। अब खाली हाथ से ये इतनी आवाज़ कर रही है, और सोचें जब इसके ऊपर व्हील फिट होगा, गाड़ी का पूरा वज़न आएगा तो फिर जो है ये कितनी आवाज़ करेगी। और ये गाड़ी आवाज़ भी करती थी जनाब तकरीबन 80 से ऊपर जाके भाई कहते थे कि ज़्यादा शोर अंदर महसूस होता था। तो सिर्फ जो है इसका एक व्हील का जो है वो बैरिंग ख़राब निकला है, तो इसका जो है वो हमने जनाब ये देखें बैरिंग चेंज करवा दिया है। अब आवाज़ देखें, ठीक है। एक तो ये थोड़ा सा भारी भारी से चल रहा है क्योंकि जो नया बैरिंग होता है ना इसके अंदर एक बैरिंग होता है, वो बैरिंग सिर्फ चेंज करवाया है। और अक्सर भाई जो हैं वो जनाब पार्ट्स की प्राइस पूछते हैं, तो ये वाला जेन्युइन बैरिंग जो है कोयो कंपनी का, मेड इन जापान, ये 2800 रुपये का मिला है। और इसकी मजदूरी जो है वो तकरीबन 1500 से 2000 रुपया को बंदा आपसे चार्ज कर सकता है। और ये बैरिंग चेंज किया है तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी जो है वो बिल्कुल क्लियर हो गई है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।